हेलो गाइस। तो आज स्वागत है आपका आन्या तिवारी व्लॉग्स में। तो आज हम बनाने वाले हैं खांसी जुकाम की झटपट दवा। तो एक ग्राइंडर लें, उसमें खड़े खड़े अदरक डालें और ये लौंग इलायची और काली मिर्च हमने धुल लिया अच्छे से, और धुल के इसको हम पीस लेंगे ग्राइंडर में। ये चलता रहा, गुर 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 पिस गया। और अब हम इसको निकालेंगे फटाफट। और ये निकाल लिया। ये देखो गाइस कितना बराबर मिक्सचर पीस गया है। अब इसको हम एक तरफ भगोना चढ़ाएंगे और गैस ऑन करेंगे। गैस ऑन करके अब इसमें हम डालेंगे 2 से 3 चम्मच भर के घी, देसी घी जो भी आपके पास डालेंगे। और अब ये गैस में गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे अपना पीसा हुआ गर्मा गर्म, नहीं ठंडा, जो भी है मिक्सचर डालेंगे इसमें। अरे यार ये तो जाते ही तड़कने भड़कने लगा गाइस। इसको हम तब तक भुनेंगे जब तक हमारी अदरक पक नहीं जाती, जो भी मसाला है सब पक नहीं जाता। सो अब ये पकता रहेगा। अब हम इसमें डालेंगे ये अशोक सोट पाउडर, जो भी आपके पास सोट पाउडर है इसमें डाल देंगे 2 से 3 चम्मच। और फिर इसको भूनते रहेंगे गाइस। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा नहीं, आधा चम्मच से ज़्यादा गुड़। और गुड़ डालने के बाद इसका कलर देखो ऐसा हो गया जैसे कि ये डार्क चॉकलेट है, पर गाइस टेस्ट थोड़ा अलग होगा। खांसी और जुकाम जो भगाना है। सो अब इसको हम चलाते रहेंगे जब तक ये गुड़ ऐसा ना हो जाए, मतलब समझ रहे हो ना, ऐसा पका पुका ना हो जाए और ब्राउन ब्राउन ना हो जाए, डार्क चॉकलेट जैसा। तो ये झटपट रेडी हो गया है। इसको गरम गरम खाना है। अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना। बाय।